हाँ दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से अपने कुछ खाओ चैनल में। और मैं हूं नदीम खान। दोस्तों, इस तरीके से आप अपनी गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड, पति, पत्नी, माँ बाप, भाई बहन किसी के भी नंबर पर अलग रिंगटोन सेट कर सकते हैं। जब भी वो आपके मोबाइल पर कॉल करेंगे तो आपके मोबाइल पर एक अलग रिंगटोन बजेगी और आपको पता लग जाएगा कि आपकी गर्लफ्रेंड का फ़ोन आ रहा है, मम्मी का या फिर भाई का, किसका फ़ोन आ रहा है। या फिर आपको व्हाट्सएप पर कॉल मैसेज करेंगे तो भी अलग रिंगटोन बजेगी। तो मान लो आपने अपनी गर्लफ्रेंड के नंबर पर अलग रिंगटोन सेट कर रखी है, तो बाकी दुनिया में जितनी भी लोग हैं, कोई भी आपको कॉल करेगा तो सभी के नंबर पर एक ही रिंगटोन बजेगी। लेकिन जब आपकी गर्लफ्रेंड कॉल करेगी तो आपके फ़ोन में अलग रिंगटोन बजेगी जो भी आपने सेट कर रखी होगी। तो आपको बार बार फ़ोन में देखना नहीं कि किसका कॉल आ रहा है। गर्लफ्रेंड का फ़ोन आएगा तो आपको अलग से ही पता लग जाएगा रिंगटोन की आवाज़ सुनकर ही। तो अगर आप गर्लफ्रेंड से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं तो उससे तुरंत बात कर सकते हैं। अगर बात नहीं करना चाहते हैं तो बार बार आपको फ़ोन निकालना नहीं पड़ेगा, रिंगटोन से ही पता लग जाएगा गर्लफ्रेंड का फ़ोन है। तो आप फ़ोन को ऐसे ही रखा रहने दें। या बहुत सारी लड़कियां वो चाहती हैं कि उनके बॉयफ्रेंड का जब फ़ोन आए तो उनके मोबाइल पर कोई भी रिंगटोन ना हो, सिर्फ उनके मोबाइल पर वाइब्रेट हो। बॉयफ्रेंड का फ़ोन आए और बाकी किसी का फ़ोन आए तो रिंगटोन हो। तो ऐसा सेट कर सकते हैं। तो कैसे करना है तो चलिए सब कुछ आपको बताते हैं। तो आपको अपने मोबाइल में कॉन्टैक्ट को ओपन कर लेना है। जहाँ पर आपके फ़ोन में नंबर सेव होते हैं वहाँ पर आ जाना है। आपको एक बात ध्यान रखना है, जिस भी नंबर पर आप अलग रिंगटोन सेट करना चाहते हैं वो नंबर आपके फ़ोन में सेव होना चाहिए। अगर वो नंबर सिम में सेव है तो आप उस नंबर पर अलग रिंगटोन सेट नहीं कर सकते हैं। तो आपको उस नंबर को सिम से फ़ोन में कॉपी कर लेना है या फिर उस नंबर को फ़ोन में सेव कर लेना है। तो हम इस नंबर पर अलग रिंगटोन लगा करके आपको दिखाते हैं। तो नंबर पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे लिखा हुआ दिख रहा है डिफ़ॉल्ट रिंगटोन, तो इस पर डिफ़ॉल्ट रिंगटोन लगी है। तो किसी का ही फ़ोन आता है मेरे पास तो सभी पर डिफ़ॉल्ट रिंगटोन लगेगी, जो कि सभी के लिए एक ही रिंगटोन होती है। और ये रिंगटोन मेरी ये है। तो मेरे पास किसी का ही फ़ोन आता है, यही रिंगटोन सभी के नंबर पर बजती है, यही डिफ़ॉल्ट रिंगटोन है। तो हम इस नंबर पर रिंगटोन चेंज करना है तो हम इस पर ये वाली रिंगटोन लगा देते हैं और ओके पर क्लिक कर देना है। तो ये मैंने फ़ोन की रिंगटोन लगाई। अगर आप अपने फाइल मैनेजर से किसी गाने को लगाना चाहते हैं तो आपको चूज लोकल रिंगटोन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको क्लिक कर देना फाइल मैनेजर पर। और आपके फ़ोन में जो भी गाने रिंगटोन वगैरह होंगी वो आ जाएंगी। आपको जो भी उसमें लगाना हो आप उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। तो अब जब भी किसी का फ़ोन आएगा तो मेरी डिफ़ॉल्ट रिंगटोन बजेगी, जो कि सभी के लिए है। लेकिन जब इस नंबर से फ़ोन आएगा, जैसे कि मेरी गर्लफ्रेंड है, तो इस नंबर की ये वाली अलग रिंगटोन बजेगी। तो मुझे अलग से ही पता लग जाएगा कि मेरी गर्लफ्रेंड का फ़ोन आ रहा है। तो मेरे पास MI का मोबाइल है तो मेरे में इस तरीके से लग गई। आपके पास ओप्पो, वीवो, सैमसंग या फिर किसी दूसरी कंपनी का फ़ोन होगा, उसमें लगाने का तरीका थोड़ा अलग होता है। तो आपको क्या करना है, आपका जिस भी कंपनी का मोबाइल है आपको कमेंट में उस मोबाइल का नाम लिख देना है, जैसे कि ओप्पो, वीवो, सैमसंग वगैरह। तो दूसरे मोबाइलों में कैसे लगाना है, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है 3 डॉट पर और यहाँ कहीं पर आपको एडिट लिखा हुआ मिल जाएगा, EDIT एडिट लिखा होगा। तो आपको उस पर क्लिक कर देना है तो आप पहुँच जाएंगे वहाँ पर। या फिर इस तरीके से ये निशान बना होगा तो पेंसिल का निशान होगा, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है और आप यहाँ पर कॉन्टैक्ट एडिट की सेटिंग में पहुँच जाएंगे। तो यहाँ कहीं पर आपको लिखा हुआ मिल जाएगा रिंगटोन। अगर यहाँ पर नहीं आ रहा है तो आपको ऐड अनदर फील्ड पर क्लिक करना है और ये ऑप्शन आ रहा है तो इनमें कहीं पर आपको रिंगटोन लिखा हुआ मिल जाएगा, ओप्पो, वीवो या फिर सैमसंग और कंपनी के फ़ोनों में। थोड़ा सा तरीका अलग होता है, तो कहीं ना कहीं पर आपको रिंगटोन लिखा हुआ मिल जाएगा। आपको उस पर क्लिक करना है और आप रिंगटोन को अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं, जो भी आप लगाना चाहें। तो मैंने सिर्फ अभी एक नंबर की रिंगटोन सेट कर दी, जैसे कि मैंने गर्लफ्रेंड की चेंज कर दी। तो मुझे अगर मम्मी के नंबर की रिंगटोन चेंज करना है तो उसकी भी सेट कर सकते हैं। अलग 3-4 नंबर जिस पर आप सेट करना चाहें अलग अलग सेट कर सकते हैं। तो उस तरीके से आप रिंगटोन सेट कर सकते हैं। ये फ़ोन की रिंगटोन सेट हो गई। तो अगर आप चाहते हैं व्हाट्सएप पर कॉल में से आए उसकी भी रिंगटोन अलग हो तो वो भी आप सेट कैसे करेंगे वो आपको बताते हैं। तो आपको व्हाट्सएप को ओपन कर लेना है। तो जिसकी भी आपको रिंगटोन चेंज करना है उसकी प्रोफाइल पर आपको आना है और यहाँ पर क्लिक कर देना है आकर के। और यहाँ पर आपको मिल जाएगा कस्टम नोटिफिकेशन, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर स्टिक को चालू कर देना है। अब यहाँ पर ये नोटिफिकेशन जो कि मैसेज आता है तो उसमें ये रिंगटोन लगी है, तो मैसेज की रिंगटोन आपको चेंज करना है। तो यहाँ पर ये मैसेज की रिंगटोन है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो अब मैसेज की रिंगटोन ये चेंज हो गई है। और व्हाट्सएप पर जो कॉल आती है उसकी रिंगटोन अगर आपको चेंज करना है तो अभी ये डिफ़ॉल्ट है, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो आपको यहाँ से जो भी रिंगटोन लगाना है कॉल के लिए तो आप उस रिंगटोन को यहाँ से सेट कर सकते हैं कॉल के लिए। तो इस तरीके से आप जिस जिस नंबर पर चाहें अलग रिंगटोन को सेट कर सकते हैं। तो वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना। फिर मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।